अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि वबरकातुहू। जनाब आज माशाल्लाह 6 बकरा दी लाट ले आंदी है तो बड़े दोस्त फरमाइश कर दें कि फौजी भाई खूबसूरत माशाल्लाह फेस ब्यूटी दे लिया दिओ और जिन्हें कन्ना के लापर बेहतरीन होवन और वेलों के होवन और डबल हड्डी माशाल्लाह पठोरे होवन 2023 की कुर्बानी दे। तो आज जनाब दोस्तों की फरमाइश वास्ते माशाल्लाह प्योर मक्खी चीने मदरसा नस्ल के माशाल्लाह बकरे लिया दुंदे ते खस्सियन और माशाल्लाह तोता फेस कुंडली वाले सिंग ते खूबसूरत माशाल्लाह बकरे। जितनी बिरा भी बंदा तरीफा करना बिरा फायदा कोई नहीं, चीज़ थोड़ी अक्खां दे सामने माशाल्लाह A+ क्वालिटी दे विच ने और डिमांड थोड़ी सोच तो कम अपना वो रेट नहीं होना जी ए बकरा जी 70,000 रुपये का जी 80,000 रुपये का नहीं बिरा। जिंदा वेट 40 तो 42 kg माशाल्लाह और चंगे हाइट कादे विच छोटे मोटे हाइट कादे बिरा बिल्कुल ना समझिया है। बंदे नूं नाल खड़ा करने का मकसद ये होंदा है कि तुहानूं अच्छी तरह इन्फॉर्मेशन होवे ते खूबसूरती और हुसन और तुहाडी अक्खां दे सामने ही ने। डबल हड्डी च ने तोता फेस और चंगी झालर और बिल्कुल 2 दांत जनाब ताज़ा हो रहे हैं जनाब। तो लो बिरा टोर फिर के भी खा रहे हैं कि कोई लंगड़े लूले नहीं, सेहतमंद और माशाल्लाह एक्टिव ने और खूबसूरत। और जितने खूबसूरत बिरा जानवर होना सुन्नत इब्राहिमी ते लावन वास्ते उतना ही ढेर सवाब होता है। तो लो बिरा इस तो बाद फिर जनाब जोड़ा जोड़ा करके विखाने तो लो बिरा हुसन और खूबसूरती दी माशाल्लाह खीरी ने। जितनी बंदा तरीफा करे बिरा फायदा कोई नहीं, चीज़ थोड़ी अक्खां दे सामने माशाल्लाह गर्दन की लंबाई और वेल और ज़बरदस्त फेस ब्यूटी दे विच ने और खूबसूरत माशाल्लाह जानवर ने बिरा और डिमांड थोड़ी सोच तो कम इंशाल्लाह। तो लो बिरा तोता फेस ने ताज़ा 2 दांत ने तो लो बिरा अबलग शेड माशाल्लाह बकरा आ गए ने। लो बिरा डबल हड्डी ने यदा जनाब जिंदा वजन 45 kg माशाल्लाह जिंदा वजन है और चंगे वड्डे हाइट कादे विच और माशाल्लाह गोश्त दा भरो होया और चौड़ी छाती दे विच ने और तुहानूं खुद भी बिरा नज़र आ रही है और चंगे हाइट कादा ला छोटे मोटे हाइट कादे बिरा बिल्कुल ना समझा है। तो ताज़ा जनाब 2 दांत ने भी जनाब चेक कर सकते हैं। तो लो बिरा टोर फिर के भी खा रहे सेहतमंद चीज़ हैं। तो लो बिरा मोने पठोरे ये जनाब जोड़ी लिया है मोना दी। बड़े दोस्तों की फरमाइश होती है कि फौजी भाई मोने बकरे भी लिया के दो। तो जनाब पहले नंबर पर मोना बकरा ही ने माशाल्लाह खूबसूरत फेस ब्यूटी ने चंगी झालर ते लो बिरा दूए नंबर पर माशाल्लाह मोना बकरा ही ने और क्वालिटी वाइज भी नंबर 1 ही ने और डिमांड भी थोड़ी सोच तो कम होना। इंशाल्लाह स्क्रीन दिते हुए नंबर पर रबता तुसीं करना है, इंशाल्लाह थोड़े रबते की कदर हो सी और थोड़ी सोच तो भी इंशाल्लाह कम राइट ते मिल सन। तो लो बिरा दोनों इकट्ठा खड़ा करके विखा रहा इन्फॉर्मेशन हो लो बिरा टोर फिर के विखा रहे हैं कि कोई लंगड़े लूले नहीं, सेहतमंद और माशाल्लाह एक्टिव नहीं और खूबसूरत। तो जिस बिरा जनाब साड़ी लोकेशन पर आना चाहता है लोकेशन साड़ी लुडन शहर डिस्ट्रिक्ट व्याड़ी लुडन मेन अड्डे ते UBL बैंक और PSO पंप के सामने जनाब इतने भी आके लै सकते हैं।